अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो आज हमारा टॉपिक है हार्ट साउंड्स, इनकी जेनेसिस यानी ये कैसे बनते हैं और इनके फीचर्स क्या हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। देखें, 4 किस्म के हार्ट साउंड्स होते हैं, S1, S2, S3, S4। अब हम एक एक करके इस पे डिटेल में बात करेंगे। अच्छा, इससे पहले मैं आपको एक जनरल बात बता दूं कि जो नॉर्मल हार्ट साउंड्स होते हैं वो हमेशा वॉल्व के क्लोज होने से बनते हैं। यानी वाल्व जब क्लोज होते हैं जब वो साउंड प्रोड्यूस होता है। अगर वाल्व ओपनिंग में से कोई साउंड प्रोड्यूस हो रहा है तो उसको हम नॉर्मल नहीं कहेंगे, उसको हम एबनॉर्मल हार्ट साउंड कहेंगे या उसको हम हार्ट मर्मर कहते हैं। अब हम बात करते हैं S1 पे। S1 जो कि माइट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व के क्लोज होने से प्रोड्यूस होता है, या आप कह सकते हो इट कैन बी ऑकर ड्यूरिंग आइसोवोल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। अब हम इसकी फीचर्स पे बात करेंगे। तो फर्स्ट हार्ट साउंड रिजेंबल द वर्ड लब, यानी पहला हार्ट साउंड कौन सा होता है, लब। फर्स्ट हार्ट साउंड विच इज़ लॉन्गर, सॉफ्ट एंड लो पिच। पहला हार्ट साउंड जो S2 से लॉन्गर है, सॉफ्ट है और पिच में लो है। फर्स्ट हार्ट साउंड की ड्यूरेशन तकरीबन 0.15 सेकंड और फ्रीक्वेंसी 25 to 45 हर्ट्ज़ होती है। अब बात करते हैं सेकंड हार्ट साउंड यानी S2 पे। S2 जो कि एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व के क्लोज होने से प्रोड्यूस होता है, या आप कह सकते हो इट कैन ऑकर ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनार वॉल्व और इट कैन ऑकर ड्यूरिंग आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। सेकंड हार्ट साउंड रिजेंबल द वर्ड डब, यानी दूसरा हार्ट साउंड कौन सा है, डब। तो प्रॉपर सीक्वेंस क्या होती है, लब डब, लब डब, ऐसे हमारा दिल धड़कता है, ठीक है। सेकंड हार्ट साउंड विच इज़ शॉर्टर, शार्प एंड हाई पिच्ड। सेकंड हार्ट साउंड की ड्यूरेशन तकरीबन 0.12 सेकंड है और फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज़ है। अच्छा हाँ, S2 का एक फ़ीचर ये भी है कि इंस्पायरेशन के दौरान जो पल्मोनिक वॉल्व है वो क्लोज होने में नॉर्मल से थोड़ा टाइम लगाता है, जिसकी वजह से सेकंड हार्ट साउंड में स्प्लिटिंग होती है। अब हम बात करेंगे थर्ड हार्ट साउंड पे यानी S3 पे। S3 विच इज़ प्रोड्यूस्ड बाय रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग। S3 को गैलप रिदम भी कहते हैं या फिर वेंट्रिकुलर गैलप भी कहते हैं। S3 बच्चों में नॉर्मल होता है, पर अगर अडल्ट में आपको S3 ऑडिबल आ रहा है तो ज़रूर उसमें कोई ना कोई पैथोलॉजी है। S3 का एग्जांपल है माइट्रल रिगर्जिटेशन, हार्ट फेलियर। अब आते हैं लास्ट हार्ट साउंड यानी S4 पे। S4 विच इज़ आल्सो नोन एज एट्रल किक या एट्रल गैलप। इट कैन ऑकर्स इन लेट डायस्टोली। S4 इज एसोसिएटेड विथ हुकुम। हुकुम से मुराद हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। कार्डियोमायोपैथी पे हम अलग से बात करेंगे दूसरी वीडियो में। ये तो हो गया हार्ट साउंड। अब मैं आपको इनकी एनाटॉमिकल लोकेशन बताऊंगा कि कहाँ आप हार्ट अस्कल्टेट कर सकते हैं। अब ये देख रहे हैं यानी माइट्रल वॉल M, जिसको आप अस्कल्टेट कर सकते हैं लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन पे। इसके अलावा एपेक्स बीट भी आप यहाँ पे पाल्पेट कर सकते हैं लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे। अब आप देखेंगे कि माइट्रल एरिया के थोड़ा ही ऊपर ट्राइकस्पिड एरिया है जो कि आप अस्कल्टेट कर सकते हैं लेफ्ट फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे। अब ये जो ट्राइकस्पिड एरिया के ऊपर ई देख रहे हैं आप, इसको हम अब्स पॉइंट है, अब्स पॉइंट कहते हैं। ये थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस टू द लेफ्ट इंस्टर्नल बॉर्डर। अब इसके बाद आता है पल्मोनरी एरिया जो कि आप सेकंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस पे अस्कल्टेट कर सकते हैं। और आखिर में है एओर्टिक एरिया जो आप सेकंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस पे अस्कल्टेट कर सकते हैं। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि मैं हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचा सकूं। अल्लाह हाफिज़।